औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम सलीम दवाखाना बुरवाल की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूं। एक नए नुस्खे के साथ एक नई वीडियो के साथ आप तमाम दोस्तों के दरमियान हाजिरी हो रही है अपने प्लेटफार्म सलीम दवाखाना बुरवाल के ऊपर। हमारा जो आज का नुस्खा है ये सफूफे स्वालीन का नुस्खा है। एक बेहतरीन और हैरत अंगेज मुरक्कब है ये। आप इसको तिलस्मी दवा भी कह सकते हैं और ये खांसी, गले की खराश और गले का भारीपन के लिए बेहद मुफीद जो दवा है। ये जो दवा है खास तौर पर ऐसे अफराद के लिए जो करात करते हैं और जिनका काम बोलने का है, तालिब इल्मों के लिए भी मुफीद है और ऐसे अफराद के लिए जिनका शोबा ऐसा है जहां पे बोलना ज्यादा होता है, गले का इस्तेमाल ज्यादा करना होता है, आवाज का इस्तेमाल ज्यादा करना होता है, उनके लिए एक बेहतरीन और मुफीद और मुजरब जो नुस्खा है अपने दवाखाने का, वो आप तमाम दोस्तों की नजर कर रहा हूं। इसके अलावा ये जो नुस्खा है मौसमी खराबियों की वजह से जो होने वाली खांसी है, गले की खराबी है, गले का भारीपन है और गले का बैठ जाना, वहां पे ये दवा अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन और मुजरब रिजल्ट की हामिल दवा है। इस दवा में जो अज्जा शामिल हैं, इस नुस्खे के अंदर जो अज्जा शामिल हैं, उनकी तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल को खुद भी सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों से भी चैनल को सब्सक्राइब करवाएं और दोस्तों को अपने चैनल पर इनवाइट करें। यह सिलसिला मोहब्बतों और चाहतों का है और इसमें आपका तावन बेहद जरूरी है। अपने नुस्खे की तरफ आते हैं। जैसा कि आपको इल्म है कि मौसम बदल रहा है और बदलते मौसम में एलर्जी, जुकाम, खराश, गले की यहाँ पे कसरत होती है और खास तौर पर खांसी और खास तौर पर खुशक खांसी, ये जो अमराज हैं बहुत ज्यादा हो जाते हैं। तो ये जो दवा है न सिर्फ गले की खराश के ऊपर काम करती है बल्कि हर किस्म की खांसी के ऊपर भी इसका बेहतरीन और मुजरब रिजल्ट है अल्हम्दुलिल्लाह। आप इसको दवा को बनाएं, इस दवा को आप बनाएं, इस्तेमाल करें और फायदा हासिल करें। एक बेहतरीन और मुजरब हमारे दवाखाने का नुस्खा है जो आप तमाम दोस्तों के साथ शेयर किया जा रहा है। इस नुस्खे के अंदर जो अज्जा शामिल है उनमें मुलट्ठी है, ये पाउडर की हुआ है, आपने साबुत लेनी है मुलट्ठी और इसका वजन आपने 50 ग्राम लेना है। उसके बाद आपने इसमें काकड़ा सिंगी लेनी है और काकड़ा सिंगी जो है ये देख लें, पहचान कर लें और इसमें से आपने जो है ना जी, ये जाला होता है इसके अंदर, वो जाला आपने निकाल देना है और निकालने के बाद आपने साफ करके शामिल करनी है और इसका वजन जो है वो 20 ग्राम है। उसके बाद इसमें निशास्ता शामिल है, निशास्ता 20 ग्राम है और शक्कर तख्याल है, इसमें शक्कर तख्याल देख लें, पहचान कर लें। इससे पहले भी एक वीडियो इसी मौजू के ऊपर थी और काफी दोस्तों ने इसरार किया था कि हमें इसके बारे में बताया जाए। ये देखें, पहचान आपको करवानी मकसूद है और इसमें से ये आपने जाला निकालना है। ये सैंपल के तौर पर रखा है ताकि आपको पहचान करवा दूं कि इस तरह का जो जाला है ये आपने इसमें से लाजमी निकाल देना है। ये निकालने के बाद आपने ये साफ करके शामिल करनी है और इसका वजन भी 20 ग्राम है। उसके बाद इसमें 7 पुदीना है, देख ले, पहचान कर लें। कुछ दोस्तों ने इसरार किया था कि 7 पुदीने की हमें समझ नहीं आ रही और उनके पहचान के लिए ये जो वीडियो है ये लगाई जा रही है। 7 पुदीना 3 ग्राम आपने लेना है। उसके बाद इसमें आपने लेनी है चीनी, 200 ग्राम वजन रखना है आपने चीनी का। और उसके बाद इसमें आपने लेना है रोगन सौंफ, ये आपको सेंस वालों से मिलेगा, जो सेंस का काम करते हैं ना जी, सेंस वगैरह बेचते हैं, उनसे आपको मिल जाएगा। और ये आपने 10 कतरे शामिल करने हैं। तमाम अद्वियात को आपने अच्छी तरह साफ करने के बाद कूट लेना है, छान लेना है, बारीक सफूफ बना लेना है और छानने के बाद जो है ना आपने इसमें 10 कतरे रोगन सौंफ के शामिल करके सफूफ बना लेना है। आपकी जो दवा है वो तैयार हो जाएगी। सफूफ बनाने के बाद आपने इसमें रोगन सौंफ जो है वो 10 कतरे शामिल कर देने हैं। आपकी दवा तैयार हो जाएगी। और इसको आपने रोगन सौंफ शामिल करने के बाद आपने
तमाम जो दवा है उसको मिक्स कर देना है। और इसमें से आधी चम्मच के हिसाब से, जो चाय वाली चम्मच है वो आधी चम्मच है, मिकदार खुराक है बड़ों के लिए। दिन में 3 बार आप इस दवा को मुंह में रखकर चूसेंगे, या पानी के साथ वैसे भी ले सकते हैं, लेकिन मुंह में रखकर चूसेंगे तो ज्यादा बेहतर है आपके लिए। और ये बच्चों को भी इस्तेमाल करवाई जा सकती है, उम्र के मुताबिक उनको मिकदार खुराक जो है वो तजवीज करेंगे आप। ये जो दवा है हर किस्म की खांसी में मुफीद है। गले की खराश जो है, गले की खराश, गले की खिचखिच, वहां पे काम करती है। आवाज की बंदिश को ठीक करती है, आवाज को खूबसूरत बनाती है, और बच्चों और बड़ों की खांसी में मुफीद है। खास तौर पर जो कराहत से वाबस्ता लोग हैं उनके लिए बेहतरीन और मुफीद दवा है। जो कारी हजरात है उनके लिए ये जो दवा है इंतहाई मुफीद है, मुजरब है, और इसका बेहतरीन रिजल्ट है। इसके अलावा ऐसे लोग जिनका शोबा बोलने वाला है उनके लिए ये दवा इंतहाई मुफीद है। एक बार फिर आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल को खुद भी सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इनवाइट करें, और बेल आइकन को सी फास्ट पे कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। हाजिर होंगी इंशाअल्लाह ताला एक मुफीद व मुजरब वीडियो के साथ। उस वक्त तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।